मैंने ना अब लोगों को अपनी बातों को समझाना बंद कर दिया है। पहले मेरा ज़्यादातर वक्त बस इसी में ज़ाया हो गया कि देखिए आपने गलत समझ लिया, मेरा वो मतलब नहीं था। पर लोगों ने अपने अपने हिसाब से मतलब निकाले। अब मैंने सबकी सोच को आज़ाद कर दिया है। जिसे जितना समझना होगा अपनी समझ के हिसाब से समझ लेगा।